السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدًا عبده ورسوله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم افتح علينا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين بجاه الرحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل نهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. محترم ناظرین و سامعین کرام، آج انشاءاللہ تعالی ہم آغاز کر رہے ہیں سورہ بقرہ کی تدبر قرآن کے کلاس میں. آیت نمبر ہے 38. میرے محترم، گزشتہ کل میں الحمدللہ یہ جب بتایا گیا کہ جب اللہ تعالی نے آیت نمبر 36 میں فرمایا تھا، جی جب فرمایا گیا اہبطوا بعضکم لبعض عدو، فرما دیا گیا کہ آپ سب اتر جائیے اور آپ ایک دوسرے کے دشمن قرار دی جا رہے ہیں. ایک دوسرے کے دشمن ہیں، آپ نے شیطان کو اپنا دشمن قرار دینا ہے. جی یہ میرے محترم تمام پیغامات نے پھر بتایا آپ کو میرے محترم کہ شیطان نے اللہ تعالی سے مہلت مانگی. سورہ الاعراف کی آیات وہی بقاعدہ سورہ الحجر میں بھی آتا ہے میرے محترم. اللہ تعالی نے مہلت دے دی اس کو. یہاں سے ہم نے ایک پیغام لیا کہ اللہ تعالی کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. پھر میرے محترم شیطان کیسے وسوسہ ڈالتا ہے اس کا تذکرہ کیا. پھر بتایا کہ شیطان نے اللہ تعالی سے وعدہ فرمایا کہ میں آپ کے بندوں میں سے کچھ لوگوں کو بہکانے میں کامیاب ہو جاؤں گا، اور بتایا کہ شیطان کے وار کرنے کا کیا طریقے ہیں، کیسے اٹیک کرتا ہے. میرے محترم کچھ باتیں الحمدللہ سورہ الاعراف سے لیں، اور کچھ باتیں الحمدللہ ہم نے سورہ النساء سے الحمدللہ وضاحت کریں. وسوسہ یقیناً اس کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، اس کا بھی تذکرہ کیا گیا. پھر بتایا تھا آپ کو میرے محترم اللہ تعالی نے دنیا میں انسان کو آباد کرنے سے پہلے تمام انسٹرکشنز دی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے صاحب. اب اللہ تعالی نے جب ابلیس اور ابلیس کے تمام ہٹکنڈوں سے اور وسوسوں سے آگاہ کر دیا ہمیں، اور اس سے بچاؤ کا تذکرہ بھی بتا دیا. سورہ النحل میں الحمدللہ بتایا، اللہ تعالیٰ صاف فرما دیا کہ میرے جو چنے ہوئے بندے ہیں المخلصین، میرے جو چنے ہوئے بندے ہیں الحمدللہ ان کے اندر چار صفات پائی جاتی ہیں. میرے محترم کون ہیں؟
الذين آمنوا جو مش پر ایمان لاتے ہیں وعلى ربهم يتوكلون اور اللہ تعالی ہی پر بھروسہ کرتے ہیں یعنی اللہ تعالی ہی سے مدد مانگتے ہیں. بتایا تھا آپ کو تفسیر قرآن بالقرآن سور فاتحہ میں اياك نعبد واياك نستعين یہ میرے محترم اللہ تعالی کے چنے ہوئے بندوں کی صفت ہے, ان پہ شیطان کا وار نہیں چلتا میرے محترم. تیسری بات کیا بتائی تھی میرے محترم, جو اس کو اپنا دوست نہیں قرار دیتے اپنا دشمن قرار دیتے ہیں. اور چوتھی بات میرے محترم, شیطان کا زور ان پہ نہیں چلتا جو الحمدللہ اللہ تعالی کے ساتھ کسی کی عبادت نہیں کر, اللہ تعالی کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت نہیں کرتے, ان پر بھی زور نہیں چلتا. اور پھر یہ آپ کو بتایا میری محترم, الحمدللہ اللہ تعالی نے شیطانی وسوسے سے اور اس کی گمراہیوں سے اور اس کے اکیک سے بچنے کے لیے اللہ تعالی نے ہمیں کیا ذریعہ بتا دیا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا اہتمام. ٹھیک ہے صاحب. اور پھر بتایا آپ کو میرے محترم, اس کو مستقل پڑھتے رہنا چاہیے, ہر سانس کے ساتھ پڑھتا رہوں, ہر سانس کے ساتھ 1000 دفعہ اعوذ باللہ ڈیلی پڑھوں, 2000 پڑھوں, 10000 دفعہ پڑھوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جی مستقل پڑھتے رہنا ہے میرے محترم, اس کو اللہ تعالی کی پناہ مانگتا رہوں. اس نے خلاصہ دیا تاکہ اب آپ کے سامنے دوسری بات جب آئے تو واضح ہو جائے. اب فرمایا فإما يأتينكم مني هدى, جی فرمایا جب آپ لوگوں کے پاس میری طرف سے ہدایت آئے. جی اور اللہ تعالی کی ہدایت کیا ہے, کل بتایا آپ کو, کتاب الہی, تعلیمات الہی, ضابطۂ حیات جو اللہ تعالی نے عطا فرمایا میرے محترم. جی اچھا بتایا تھا آپ کو اللہ تعالی نے یہاں جو ارینجمنٹ ہوتی ہے, جو ارینجمنٹ ہوتی ہے جملہ فعلیہ کی, اس میں پہلے فعل آتا ہے, پھر فاعل آتا ہے, پھر مفعول بھی آتا ہے, یہ اس کی اوریجنل سیکوینس ہے میرے محترم. یوں ارینجمنٹ یہ ارینج کیا جاتا ہے جملہ فعلیہ کو, مگر اس میں بعض دفعہ بلاغتی فصاحت اور بلاغت کی کچھ پہلو کے لیے یعنی تدبر قرآن کے کچھ پہلو کے حوالے سے اس ارینجمنٹ کو چینج کیا جاتا ہے, جیسے یہاں چینج کیا گیا ہے. یہاں میرے محترم پہلے دو مفعول بھی ہی آ گئے, بعد میں فاعل آیا میرے محترم. جی کیوں, اس نے کہ اللہ تعالی نے مقدم کیا مفعول بھی کو میرے محترم, مقدم کیا مفعول بھی کو تاکہ خاص کر دیا جائے. جی تو یہاں پر میں یأتینکم تأتی الہدایت, ہدایت فاعل ہے مگر بعد میں لائی جا رہی ہے, پہلے آ گیا کہ اگر آپ لوگوں کو میری طرف سے ہدایت آ جائے. دیکھا آپ میرے محترم, اس جملے کا امپیکٹ زیادہ مستحکم اور زیادہ قوی ہوتا ہے. جی ہدایت میری طرف سے آئے گی آپ لوگوں کے لیے, ایکسکلوزیو کر دیا گیا. فاعل مفعول بھی کو پہلے لانے کا مقصد یہی ہے کہ آپ لوگوں کی ہی آئے گی ہدایت, اور وہ کہاں سے آئے گی, من جانب اللہ آئے گی. دو باتوں کو اللہ تعالی نے آگے پہلے بیان کر کر اس کو حصر کر دیا گیا کہ ہدایت آپ لوگوں کی نہیں آئے گی, اور کمال کیا ہے, کس کی طرف سے آگے, من جانب اللہ. ختم. تو اشارہ مل گیا میرے محترم کلیئر کہ ہدایت وہی ہے جو من جانب اللہ عطا کی جائے. بس اور وہ ہدایت کہاں ہے جو من جانب اللہ عطا کی گئی, کتاب الہی میں ہے, جس کی عملی تشریح میرے حبیب میرے آقا سرور کائنات فداہ بی و امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. آج میرے محترم دنیا میں ہزاروں ہدایتیں بازار میں ہیں. جی
मार्केट में हजारों हिदायतें हैं, हर कोई हिदायत के नाम पे हिदायत को सेल कर रहा है, मगर अल्लाह ताला ने यहाँ आबाद करने से पहले बता दिया था। जी, आबाद करने से पहले बताया जा रहा है कि आप उन हजारों हिदायत हिदायत की तरफ मत जाइएगा जो मार्केट में सेल होती रहेंगी ना। अगर आपको हिदायत हकीकी मानों में चाहिए तो सिर्फ वही है जो मिन जाने बिल्ला है। आइए अब इसकी दलील कुरान करीम से अल्हम्दुलिल्लाह लेते हैं मेरे मोहतरम। तफसीर कुरान बिल कुरान की तरफ अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ आते हैं मेरे मोहतरम जी। और देखिए यहाँ देखिए फरमाया गया, ये आयत नंबर है मेरे मोहतरम 140 है जी मेरे मोहतरम, 140 है सूरह बकरा की, 140 है सूरह बकरा की। क्या फरमाया गया, कुल इन्ना हुदल्लाही हुवल हुदा। आहा, कुल आयत नंबर खोल लीजिए 140, कुल फरमा दीजिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना हुदल्लाही बेशक अल्लाह ताला की हिदायत, ये हुदल्लाही ये मुदाफ और मुदाफिले है ना साहब जी, अल्लाह की हिदायत बेशक अल्लाह ताला की हिदायत, हुवल हुदा वही वही हकीकी हिदायत है, कुरान ने बता दिया मेरे मोहतरम। बस अगर कोई हिदायत का तलबगार है तो कुरान की तरफ आइए, बस कुरान करीम हिदायत नामा है और किसी किताब को हिदायत नामा नहीं कहा गया मेरे मोहतरम, आपने खुद पढ़ा है शुरू में अल्हम्दुलिल्लाह गया, जालिकल किताबु ला रैब फीही हुदन लिल मुत्तकीन। और अल्हम्दुलिल्लाह यहां भी सूरह बकरा में अगेन आ गया, फरमा शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फीही अल-कुरान हुदन लिन्नास, ये हिदायत नामा है मेरे मोहतरम, आयत नंबर 185 मेरे मोहतरम। हिदायत नामा किताब इलाही को करार दिया गया है, बस देखा आपने, हमें नहीं बताया जाता कि किताब इलाही हिदायत नामा है, नहीं, हमें बताया गया कि किताब इलाही वजीफों की किताब है। वजीफा, शादी का वजीफा बता दीजिए, औलाद औलाद पैदा करने का वजीफा, कारोबार में बरकत का वजीफा, किताब इलाही किताब वजीफा की किताब ही बन गई, वजीफा चाहिए सबको जी, या फिर उसको हिफिज कर लीजिए और उसके जरिए से अपने नाम के साथ हाफिज लगा लीजिए, कारी लगा लीजिए जी, मगर नहीं किसी ने बताया कि साहब ये तो हिदायत नामा है, गाइडेंस है जिंदगी के तमाम सलीका और तरीका, जिंदगी के आदाब, जिंदगी के अखलाक, जिंदगी के मुआमलात सब किताब इलाही से लेने हैं। नहीं मेरे मोहतरम, ये तसव्वुर हरगिज नहीं दिया गया, जबकि अल्लाह ताला ने पहले आबाद करने से पहले बता दिया था। आयत नंबर अल्हम्दुलिल्लाह 140 सूरह बकरा की। चलिए अब आगे चलते हैं मेरे मोहतरम, सूरह आल इमरान की तरफ आते हैं जी। जी यहां मेरे मोहतरम सूरह आल इमरान की तरफ आते हैं, जब फरमाया गया यहां भी अल्लाह ताला उसी बात को मेरे मोहतरम दोहरा रहे हैं, आयत नंबर 73 मेरे मोहतरम, 73 आल इमरान की, 73 आल इमरान की, फरमाया कुल इन्नल हुदा हुदल्लाही, यहां सीक्वेंस चेंज हो गया, पहले प्रॉपरली आया गया इन्नल हुदा, बेशक हिदायत क्या है, हुदल्लाह अल्लाह ही की हिदायत है सिर्फ। 73 याद रखिए हमेशा, क्या है हिदायत, हिदायत अल्लाह ही की हिदायत, असल हिदायत है, हिदायत क्या है, वही है जो अल्लाह की हिदायत है, और अल्लाह की हिदायत कहाँ है, किताब इलाही में, इस हिदायत नामे मेरे मोहतरम, बस जुड़ जाइए मेरे मोहतरम कुरान करीम से। मगर देखिए कैसे मेहनत की गई, अगर आप कुरान की बात करते हैं तो फौरन कह दिया जाता है कि साहब ये कुरानी बन गए,
गाली हो गई कुरानी बनना जी, अहलुल कुरान बन गए तो साहब ये तो एक मिदहत की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह त्रिविधि शरीफ की सही रिवायत है, पढ़ लिया जाए। अल्लाह ताला जो ऑनर दिया है, अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा ऑनर दिया है, मेरे हबीब मेरे आका सरवर कायनात फिदा हो भी बम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया अहलुल कुरानी, ये लफ्ज अहलुल कुरान ये मेरे हबीब मेरे आका मेरे सरकार की जुबान से अदा हुआ है, मुबारक लफ्ज है, उसको गाली करार दे दिया। जी, अपने दीन को जो मुसल्लत करना था, अपने रिवायात को जो मुसल्लत करना था, तो मेरे आका ने क्या फरमाया अहलुल कुरान कौन है? अहलुल कुरान कौन है? अहलुल्लाही व खासतुहू, अहले कुरान तो वही अल्लाह वाले हैं और वही अल्लाह ताला के खास लोग हैं। इतना बड़ा एजाज दिया जा रहा है, ये कहा गया है अहलुल हदीस के बारे में। ले आइए हदीस, ले आइए बिस्मिल्लाह। अगर हदीस के बारे में ये कहा गया, ले आइए मेरे मोहतरम, हमारे पास रिवायत मौजूद है, तिर्मिज़ी शरीफ की सही रिवायत पढ़ ली जाए। जी, अहलुल कुरानी हुम, अहले कुरान है कौन है? वही अल्लाह वाले हैं और वही अल्लाह ताला के खास लोग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। मगर कुरान को हिदायत नामा करार देने वाला, कुरान को अपनी हर बात में कोट करने वाला, उसको मेरे मोहतरम वाजिबुल कत्ल करार दे दिया गया, ये कहकर के साहब ये हदीस का इनकार कर रहा है। कब इनकार किया किसी ने मेरे मोहतरम? किसने? उन गलत यहूदी रिवायात का इनकार किया जाता है जो कुरान के अगेंस्ट हैं। मगर ये मजम्मत हो गई, ये क्यों किया गया? कुरानी करीम को हिदायत नामा नहीं, सोर्स ऑफ शरिया अब कुरान नहीं है, फिका है मेरे मोहतरम, फिका और रिवायात। हिदायत वहां मिलेगी, क्लियर कहते हैं। हिदायत तो वजीफत के वजीफों की किताब है, बरकत की शिफा की किताब है। अगर आपने इल्म हासिल करना है तो इल्म वहां फिका में है और रिवायात में है। दूर कर दिया। आप याद रखिए, बार बार आपसे कहता हूं, हमें लोगों से कोई ताल्लुक नहीं। हम समझे मेरे मोहतरम, हम समझते हैं, सीखना चाहते हैं अपनी नजात के लिए, बस यकीन मानिए। कुरानी करीम में आ गया, देख लीजिए इस हिदायत नामे से मुंह मोड़ने वालों का। कुरानी करीम में आ गया सूरह अल फुरकान है, सो नंबर है जी 25 जी, और आयत नंबर है 30 मेरे मोहतरम। एक ही शिकवा मेरे हबीब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सामने फरमाएंगे, वकाल الرسول या रब्बी इन قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا। अल्लाह अकबर। और रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे रब्बी करीम इन कौम, बेशक मेरे कौम ने, इत्तखज़ू हाज़ल कुरआन महजूरा, इन्होंने इस कुरान को हजर कर दिया था। और हजर का मतलब क्या है? माइग्रेट करना जी, कुरान को छोड़कर रिवायात की तरफ चले गए थे। ये शिकवा करेंगे मेरे हबीब मेरे आका। इस शिकवे से बचने का तरीका क्या है? जुड़ जाइए कुरानी करीम से, बस बेफिक्र रहिए मेरे मोहतरम, अल्हम्दुलिल्लाह। मुतमईन रहिए, असल सोर्स ऑफ शरिया, सोर्स ऑफ रिलीजन किताब इलाही, अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी हर बात कुरानी करीम से समझिए और कुरानी करीम को ही बुनियाद, जो अल्लाह ताला ने इसी को हिदायत नामा करार दिया है। ठीक मेरे मोहतरम, ये दो आयतें आ गई, चलिए अब आगे और चलते हैं। सूर्य यूनुस की तरफ आते हैं मेरे मोहतरम, सूर्य यूनुस की तरफ आते हैं और वहां अल्लाह ताला ने मेरे मोहतरम, यहां देखिए ये आयत नंबर है मेरे मोहतरम, आयत नंबर है 35 जी, 35 ये भी देख लीजिए। फरमाया कुल, यूनुस 10 की 35 खोल, फरमाया
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل فرمادي جب صلى الله عليه وسلم هل من شركائكم، क्या आपके माबूदात बातिला में से कोई है, मन यहदी इल हक, जो रहनुमाई करता है हक की तरफ। अब आप जी कुल फरमा दीजिए अल्लाहु यहदी इल हक, फरमा दीजिए हबीब सल्लम अल्लाह ही रहनुमाई फरमाते हैं हक की तरफ। तभी मेरे मोहतरम जी की अल्हम्दुलिल्लाह जो आयत में आपको बताया था, अल्हम्दुलिल्लाह आपको हमेशा मैं पढ़ के सुनाता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा, 43 अल आराफ की 7 की 43, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा, तमाम तारीफ अल्लाह, तमाम शुक्र अल्लाह ताला का, माजरत, तमाम शुक्र अल्लाह ताला की इन्होंने हमें हिदायत दी इस्लाम की किताब इलाही के जरिए से, वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदाना अल्लाह, और हम कभी हिदायत याफ्ता न हो सकते थे अगर अल्लाह ताला में हिदायत अता नहीं फरमाते। तो मेरे मोहतरम हिदायत नामा फरमाया जब आएगा तभी इसको मुकद्दम किया गया, ठीक है सर, हिदायत नामा हमारी तरफ से आ रहा है, ठीक फरमाया, तो आपने क्या करना है जी? अब देखिए, फमन तबिया हुदाया, तो बस जो कोई तबिया पैरवी करेगा मेरे मोहतरम, और आपको बताया था यहाँ तबिया इसका रूट वर्ड है तबिया, तबिया का मतलब है ताबेदारी, उर्दू में इस्तेमाल करते हैं ताबेदारी, ताबेदारी मेरे मोहतरम ये इताअत से आला मकाम है जी। देखिए तीन बातें हैं मेरे मोहतरम जी, मेरे मोहतरम तीन बातें हैं, क्या मतलब तीन बातें हैं, ये जो अमल है अगर आप किसी की बात को मानते हो मेरे मोहतरम जी, तो क्या मेरे मोहतरम किसी की बात को मानना तीन मराहिल है जी। सबसे पहला मरहला है मेरे मोहतरम उसकी बात को मेरे मोहतरम सुन, इस्तमा लहु, एक ही समा किसी की बात को सुनना, ठीक। उसके बाद का मरहला है किसी की बात की इताअत करना, जिसको हम उर्दू में कहते हैं फर्माबरदारी करना। मगर मेरे मोहतरम ये जरूरी नहीं, फर्माबरदारी करने के लिए जरूरी नहीं है कि आप जिसकी फर्माबरदारी कर रहे हैं आप उसको उसको बड़ा समझते हैं या उसका एहतराम करते हैं, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं मेरे मोहतरम जी। लोग इस बात को नहीं समझ पाते मेरे मोहतरम, इताअत जो है इताअत के लिए उसमें जरूरी नहीं है कि आप जिसकी इताअत कर रहे हैं आप उससे मोहब्बत करते हैं, उसको बड़ा समझते हैं, ये इसमें जरूरी नहीं है मेरे मोहतरम। ऑफिस में काम करने वाले लोग अपने बॉस की बात को मानते हैं, दिल में गालियां देते हैं उसको, हर काम करने वाला जी अपने काम करवाने वाले की बात मानता है, इताअत कर रहा है, अल्लाह ताला को क्या मकसूद है क्या मतलूब है, तबिया ताबिदारी इत्तिबा, और इत्तिबा मेरे मोहतरम बगैर मोहब्बत के हो नहीं सकती जी। ये फर्क समझ लीजिए मेरे मोहतरम, लोग कहते हैं बस अल्लाह की इताअत करें, रसूल सब की इताअत करें, तो आज कर तो रही है उम्मत मुस्लिमा माशाल्लाह, जितनी अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदें आज बनी है दुनिया में कभी नहीं थी, जितनी माशाल्लाह कुरान के नुस्खे माशाल्लाह प्रिंट करके छपाकर दुनिया में फैलाए जा रहे हैं पहले कभी नहीं था, जितना माशाल्लाह दर्स कुरान दिया जा रहा है पूरे मुस्लिम ममालिक में पहले ऐसा न था जी माशाल्लाह, जितने माशाल्लाह कुरान करीम के हाफिज और कारी और कुरान को गुनगुनाने वाले आ गए और क्या क्या कुरान कुछ किस किस तरीके से पढ़ा जा रहा है जी, पहले सब कुछ ऐसा नहीं था।
मगर आप देख लीजिए मेरे मोहतरम, जितने कुरान के नुस्खे लाखों करोड़ों में छप रहे हैं उतने ही बेअमली बढ़ रही है मेरे मोहतरम। जितने कुरान को गुनगुनाने वाले बढ़ रहे उतनी बेअमली बढ़ रही है। जितने दरस कुरान सादा दिए जा रहे हैं उतनी बेअमली बढ़ रही है। क्यों क्यों साहब, कभी आपने गौर किया? देख लीजिए आप, जितनी बड़ी बड़ी मस्जिदें बन रही हैं हराम पैसों से उतनी बेनमाजी बेनमाजी, अब उतनी लोग बेनमाजी बन रहे हैं। हमको तो बस मस्जिद बनानी है ना, हम नहीं सोचते कि मस्जिद उसने हराम पैसे से बनाई है या नहीं, बस मस्जिद बन गई, बहुत बड़ी मस्जिद बना रहे हैं साहब। भाई हराम से क्या बना रहे, कहां से? सोर्स ऑफ मनी क्या है? क्या ना उसकी कोई जरूरत नहीं। मोहतरम आपके सामने है, आप देख लीजिए मेरे मोहतरम, तो कहाँ है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल? मैंने आपको बताया था तीन मराहिल हैं जी। पहले आप मेरे मोहतरम किसी को जानते हो, सिर्फ हावनो होती है जानते हो, बाद में उसको क्लोज उससे होते तो आप उसको पहचानते हो। मारिफत, अल्लाह ताला की मारिफत, मेरे हबीब सल्लम की मारिफत नसीब होती है मेरे मोहतरम। अल्लाह ताला और रसूलों को जाना है हमने सिर्फ अभी तक, अभी उनकी पहचान उनकी मारिफत हमें नसीब नहीं हुई। क्यों? पहले आप किसी को जानते हो फिर पहचानते हो, तीसरा मरहला आता है मानना जी। लोग समझते हैं कि बस कौल और अमल, हमेशा आपको बताया, नहीं मेरे मोहतरम, कौल के बाद एक और मरहला है और वो है वुजदान, जज्बात का इन्वॉल्व होना, ये पहले आएगा अमल से पहले। जो अमल माशाल्लाह बगैर वुजदान के बगैर कैफियत के होगा, बगैर मोहब्बत के होगा, उसका कोई फायदा नहीं मेरे मोहतरम। दुनिया भी हम कहते हैं ना कि आप जो काम करें शौक और जोक से कीजिए, ये सिखाया जा रहा है ना कि साहब आप गाने भी गाते हैं तो इन्वॉल्व होके गाइए। क्या मतलब इन्वॉल्व होकर? आप नफसियाती तौर पर कंप्लीटली अपने वुजदान को अपनी कैफियत को उसके अंदर डालते चले जाइए, फिर निखर के निकलेगा आपका हुनर, फिर निखल के निकलेगा आपका गाना या आपका डांस या जो कुछ भी है, फिर निखर के निकलेगा ना। ये मारूफ स्कीम, ये मारूफ थ्योरी है मेरे मोहतरम। दीन की नहीं, क्यों नहीं कहा? बस कहा था कर लीजिए, बस नमाज पढ़ लीजिए। तब नमाज से पहले मुझे बताई तो सही कि मैं किसकी नमाज पढ़ रहा हूं। तो मेरे मोहतरम तबीया कहा, याद रखिए, ताबेदारी और पैरवी, मोहब्बत के बगैर मारिफत के बगैर नामुमकिन है। आज उम्मत मुस्लिमा इताअत कर रही है बेरूह, इसी ने कोई फायदा नहीं हो रहा, एक लम्हे में अपने दीन का सौदा करने की तैयार है, एक लम्हे में जहां से ज्यादा फंड आएगा वहां निकल लेंगे खैर के साथ। बस दुनिया अपनी बेहतर बनानी है और कुछ नहीं, यकीन मानिए, यही हमेशा से होता रहा है। किसको बुरा लगता है मेरे मोहतरम, दुनिया मिल जाए, बड़ा घर मिल जाए, बड़ी बड़ी गाड़ियां हो, बड़ा कारोबार हो और बहुत कुछ मिल जाए दीन के नाम पे, आसान है मेरे मोहतरम। इसकी फमन तबिया, इसको आप कैसे समझे, आइए पूरे कुरान में आइए मेरे मोहतरम, ये देखिए, अल्लाहु अकबर। कुरान करीम ने पहले एक सूरह बकरा की आयत मेरे मोहतरम, फिर इंशाल्लाह ये देखिए, ये आयत नंबर है 165 जी, ये 167 है मेरे मोहतरम। ये देखिए क्या फरमाया जा रहा है, बल्कि 166 पे आ जाइए, चलिए 166 पे आ जाइए मेरे मोहतरम, सूरह अल बकरा खोल लीजिए,
6-6 मेरे मोहतरम, फरमाया इद तबर्र अल्लजीन तुबिउ मिन अल्लजीन तबउ। कुरान ने लफ्ज इस्तेमाल किया जी, इस तबर्रा जब तबर्रा करेंगे अल्लजीन तुबिउ, जिनकी पैरवी की गई, जिनको पेशवा बनाया गया था। जी, अब खुद इमाम हजरात और पेशवा हजरात जी और मशाइख इजाम वो तबर्रा करेंगे अपने फॉलोअर से। क्यों भाई? दुनिया में तो यही हम कोशिश करते हैं ना, दुनिया में क्या कोशिश हो रही है, हर कोई चाहता है कि मेरी फॉलोअर्स बहुत ज्यादा हो जाए, मेरे मेरी व्यूज मुझे देखने वाले सुनने वाले हजारों में करोड़ों में हो जाएं। यही धोखा दिया जा रहा है ना, इसी की फिक्र कर रहा हूं मैं कि साहब मैं फेमस कैसे हो जाऊं, मुझे सिर्फ 10-15 लोग देखते हैं, मुझे 15 करोड़ लोग कैसे देखने शुरू कर दें। उसके लिए आसान तरीका है, उसके लिए आप वो उनको पेश करें जो उनको चाहिए, आपको देखने शुरू कर देंगे। फहाशी और उरियानी क्यों फैली? पब्लिक डिमांड पर मेरे मोहतरम, पब्लिक डिमांड पर। उनको पता है कि लोगों को यही अच्छा लगता है, फहाशी और यानी दिखाइए आप, माशाल्लाह आपके व्यूज बढ़ते चले जाएंगे। आप कोई वीडियो फहाशी और यानी के वीडियो बनाकर अपलोड कर दीजिए, माशाल्लाह आधे घंटे में करोड़ों माशाल्लाह उसके लोग उसके देख लेंगे माशाल्लाह। ये तरीका है मेरे मोहतरम, दीन को भी इसी तरीके समझ लिया लोगों ने, तो याद रखिए पैरवी करने वाले। अब आइए मेरे मोहतरम उस आयत की तरफ, सूरह अल आल इमरान इंशाअल्लाह ताला। ये देखिए, फमा कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, हमेशा हमारी जो बुनियादी आयत यही है मेरे मोहतरम जी, ये 31 है, 31 आल इमरान की 31। कुल इन कुंतुम, कुल फरमा दीजिए आप सल्लम, इन अगर कुंतुम अगर आप हो, तो हिब्बून अल्लाह अगर आप अल्लाह ताला से मोहब्बत का दावा करने का दम भरते हो, फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, तो आप मेरी इत्तिबा करो, अल्लाह ताला आपसे मोहब्बत करेंगे। ये देखिए मोहब्बत की बात चल रही है मेरे मोहतरम, अल्लाह ताला की मोहब्बत अगर हासिल करनी है, तुहिब्बून युहिब्बुकुम शर्तिया जुमला है मेरे मोहतरम, शर्तिया जुमला, इन कुंतुम अगर आप हो, तुहिब्बून अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाले, ये देख फत्तबिउनी मेरी पैरवी करें, तो इत्तिबा मेरे मोहतरम मोहब्बत के बाद नसीब होती है। मगर अल्लाह ताला ने यहां नहीं फरमाया कि अहिब्बूनी मुझसे मोहब्बत करो, होना ये चाहिए था ना, जब पहले भी मोहब्बत बाद में भी मोहब्बत तो बीच में भी ये कहा जा सकता था, फअहिब्बूनी मुझसे मोहब्बत कीजिए। मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने हमारे हबीब सल्लम के लिए मोहब्बत का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि मोहब्बत का जो लाजिमा है, मोहब्बत का जो जरूरी तकाजा है, वो है इत्तिबाए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका तस्किरा फरमा दिया। तो फमन तबिया, ताबेदारी मोहब्बत से होती है। आप किससे कहते हैं कि मैं आपका ताबेदार हूं? अपने बॉस से? हरगिज नहीं। अपने किसी हुक्म देने वाले से, या अपने या आपसे अगर कोई काम कराने वाला है? नेवर। आप किससे कहते हैं मैं आपके ताबेदार हूं? आप जिससे मोहब्बत करते हैं। हमारा सारा दीन मोहब्बत का दीन है मेरे मोहतरम, मोहब्बत से ही मेरे मोहतरम पॉजिटिव एनर्जी जन्म लेती है, क्रिएट होती है मेरे मोहतरम मोहब्बत से। उसी मोहब्बत से हमको दूर रखा गया मेरे मोहतरम, हमें नफरत का पैगाम, बुग़्ज़ का पैगाम दिया गया। नतीजा क्या निकला हमारे सामने है कि हम नेगेटिव एनर्जी जनरेट कर रहे हैं, और नेगेटिव एनर्जी लोगों में, अऊज़ बिल्ला, लोगों में फैला रहे हैं।
लेकिन अगर मोहब्बत की बात करते तो पॉजिटिव एनर्जी मेरे मोहतरम क्रिएट होती और वही फिर स्प्रेड होती, फैलती इस मुआशरे में मेरे मोहतरम। तो आपने बता दिया, फमन तबिया, जो पैरवी करेगा, तो सुन लीजिए, तबिया का मतलब मोहब्बत के साथ किसी की पैरवी करना। इसको यूं लिख लीजिए, तबिया पैरवी करना। नहीं साहब, ला, कुरान करीम के मुताबिक नहीं। तबिया जो मेरी जो पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ, जो मोहब्बत के साथ पैरवी करेगा अल्लाह ताला और रसूल आजम सल्लम की मोहब्बत के साथ जो पैरवी करेगा, ठीक मेरे मोहतरम, जो पैरवी करेगा उसके लिए क्या है, फमन तबिया हुदाय, ये जो मेरी हिदायत, ये देखिए अल्लाह ताला ने यहाँ आए है, ये देखिए वही हुद अल्लाह की हिदायत, तो अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया हुदाया, मेरी हिदायत जी, किताब इलाही की तालीमात अल्लाह ताला की हिदायतें हैं जी। सूरह बकरा में 140 और सूरह आल इमरान की 73 में अल्लाह ताला ने हुदल्लाह फरमाया, अल्लाह की हिदायत। यहाँ अल्लाह ने अपने अपने जाते आलिया के साथ उसको मंसूब कर दिया, हुदाया मेरी हिदायत। आहा, फमन तबिया हुदाया, जो पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ। अब आइंदा जब भी आप तबिया का तर्जुमा करें लिख दीजिए मोहब्बत के साथ जी, जो पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ मारिफत के बाद मेरी हिदायत का। अल्लाह ताला की हिदायत कहाँ है मेरे मोहतरम, किताब इलाही की शक्ल में, और कुछ है, देख लीजिए मेरे मोहतरम। मगर अफसोस मेरे मोहतरम, अल्लाह ताला के इस हिदायत नामे को मुसलमानों ने अपनी पीठ पीछे फेंक दिया मेरे मोहतरम, यकीन मानिए। कोई नहीं कहता मेरे मोहतरम, कोई नहीं कहता कि साहब इस मसले में किताब इलाही की रोशनी में ये इस मसले का जवाब ये है, ये खत्म हो गया तसव्वुर। कोई नहीं मांगता जवाब किताब इलाही, उनको पता ही नहीं किताब इलाही क्या है। उनको बताया गया किताब इलाही वजीफों की किताब है, मुर्दों पे पढ़ने की किताब है, और जी इसमें और कुछ भी नहीं है। नहीं बताया गया कि हिदायत की किताब है, रहनुमाई की किताब। अच्छा मेरे मोहतरम, हुदा या मेरी हिदायत, ठीक, क्या कहा, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अरे उनको न कोई खौफ होगा न उनको कोई गम होगा, ये क्या मेरे मोहतरम, ये क्या बात आ गई। ये कहना चाहिए था जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ जन्नत में जाएगा ना मेरे मोहतरम। यस, यही यही बात होनी चाहिए थी मेरे मोहतरम जी। जन्नत से निकाले जा रहे हैं तो जन्नत से जन्नत की तरफ वापसी का जो जरिया है उसका ऐलान किया जा रहा है, तो यहाँ कहना चाहिए था, और आयत में आता है, बहरहाल यहाँ नहीं आया, कि जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ वो जन्नत में वापस चला जाएगा, यही है ना सर। मगर यहां जन्नत का तस्किरा नहीं किया, दो बातों का तस्किरा किया। क्यों मेरे मोहतरम, रुकेंगे यहां जी मेरे मोहतरम, इससे पहले कि बताऊं, रुक जाइए जरा मेरे मोहतरम, हम चलते हैं सूरह ताहा की तरफ, ठीक। सूरह ताहा से एक वहां एक अच्छी बात आपको बताते चलूं, सूरह ताहा सूरह नंबर 20 है मेरे मोहतरम, और यहाँ यकीनन आखिर की ही जहां ये वाकया बयान होता है मेरे मोहतरम, ये देखिए, ये आयत नंबर है मेरे मोहतरम 123 मेरे मोहतरम जी, 123 है, ये कि फरमाया ताहा की 20 की 123 वहां देखिए, वहां किसी और बात को फरमाया, फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन,
बस अगर आ जाए आप सबकी तरफ, यकीनन अगर आप सबकी तरफ आ जाए मेरी तरफ से हिदायत नामा, फमन इत्तबा हुदाय, बस जो कोई पैरवी करेगा, इत्तबा जो कोई पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ मेरी हिदायत का, फला यदिल्लू तो ना वो गुमराह होगा, वला यशका और ना वो मशक्कत में पड़ेगा, ना गुमराह होगा ना वो मशक्कत में पड़ेगा, ना वो शका माज़ल्लाह शकीयुल कल्ब होगा या शकीयुल अंजाम होगा। इन दोनों बातों की नफी कर दी गई मेरे मोहतरम। तो देखिए शानी करीमी और रहीमी, देखिए दुनिया में आबाद करने से पहले, ठीक अभी जन्नत से निकाले गए हैं, मैं बताया ना आपकी तमाम मेरी मोहतरम, इसके पीछे बहुत सारी हिकमतें हैं, मैं आपको कुछ बता रहा हूं, इंशाल्लाह आप लिखते चले जाइए जी, हिकमतें हैं, उन्हीं को समझना था मेरे मोहतरम। तो यहां अल्लाह ताला ने फरमाया जन्नत से निकाले गए हैं मगर अभी दुनिया में आबाद नहीं हुए, अभी अल्लाह ताला इब्तिदाअन शुरू में ही अल्लाह ताला जन्नत में वापसी का, जन्नत की तरफ वापसी का रास्ता भी मुअय्यन फरमा रहे हैं। तो इशारा मिल गया मेरे मोहतरम कि दुनिया आबाद, ये दुनिया में हमेशगी नहीं है, ना ना मेरे मोहतरम, ना आरजी है, दुनिया आरजी है, असल मेरे मोहतरम मस्कन, असल ठिकाना, असल मकाम इंसान का जन्नत है जी। वो दुनिया में आबाद किया गया सिर्फ आरजी तौर पर मेरे मोहतरम, तभी अल्लाह ताला दुनिया में आबाद करते हुए बता दिया कि आपने अपने असल घर की तरफ कैसे वापस जाना है, बता दिया, हिदायत नामा किताब इलाही की शक्ल में नाजिल फरमा दिया गया और फरमाया आप इसको फॉलो करते चले जाइए, आप इसको फॉलो करते करते फिर जन्नत की तरफ वापस आ जाओगे। ठीक मेरे मोहतरम, रुक जाइए, देखिए अब यहां इस तरह बात, इससे पहले एक और बात इंशाल्लाह बताऊंगा आपको हमेशगी का मसला, रुक जाइए। अभी इस तरह बातें हैं इस आयत की तरफ, क्यों नहीं कहा गया कि जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ उसको मैं जन्नत में दाखिल कर दूंगा, ना दो बातों का तस्किरा किया, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, और जब खौफ का तस्किरा किया मेरे मोहतरम, उसका तस्किरा किया मेरे मोहतरम इसम के हवाले से, और जब गम का तस्किरा किया वहां फ़िल लिया है, यहां नहीं कहा ला यखाफून, ना ला खौफुन अलैहिम, क्यों मेरे मोहतरम इसमें क्या फर्क है, और यहज़नून वहां वर्ब इस्तेमाल किया इसमें क्या फर्क है जी। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून का तस्किरा जन्नत के इनामात में भी फरमाया है मेरे मोहतरम जी, जन्नत के इनामात, जन्नत के इनामात में ये भी मेरे मोहतरम इसका भी तस्किरा बार बार होता है, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, क्यों मेरे मोहतरम कभी आपने सोचा, हमें जन्नत का जब तस्किरा किया जाता है हमारी नहीं तो सिर्फ एक चीज का तस्किरा होता है, वो है हूरों का तस्किरा खैर के साथ, बस जन्नत में कुछ नहीं है हूरों के अलावा, जब भी जन्नत का तस्किरा करेंगे मुसलमान अऊज़ु बिल्लाह हूरों का तस्किरा करेंगे, और जन्नत के हवाले से उनको कुछ पता ही नहीं कि जन्नत में और क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी किताब इंशाल्लाह जब इस दफा आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह ताला, तो अल्हम्दुलिल्लाह किताब जन्नत की 40 लाजवाब नेमतें, 40 नेमतों का तस्किरा है कुरान करीम अल्हम्दुलिल्लाह, उन सब को मैंने जमा किया है आपकी नई किताब की शक्ल में, जरूर इंशाल्लाह आपको गिफ्ट किया जाएगा, पढ़िएगा मेरे मोहतरम, सब कुरान से लिया गया ताकि हमें पता चले जन्नत में हूरों के अलावा भी और कुछ है।
तो मेरे मोहतरम जन्नत का तस्किरा तो आएगा। अभी हम चलते हैं सूर्य यूनुस की तरफ मेरे मोहतरम, सूर्य यूनुस की तरफ चलते हैं और वहां अल्लाह ताला ने सूर्य यूनुस है, सो नंबर 10 है मेरे मोहतरम जी, और वहां अल्लाह ताला फरमाते हैं अला इन औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये देखिए ये आयत नंबर है 62 मेरे मोहतरम, अला इन औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, खबरदार इन बेशक औलिया अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला के दोस्त, अल्लाह ताला जिनको अपना दोस्त बनाते हैं उन पर न कोई खौफ होगा न उनको कोई गम लाहिक होगा। जन्नत में भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने जन्नत में भी इसी का तस्किरा फरमाया है मेरे मोहतरम, जन्नत में भी अल्लाह ताला ने इसी का तस्किरा फरमाया है मेरे मोहतरम कि उनको न कोई खौफ होगा न उनको कोई गम लाहिक होगा। मगर यहाँ अल्लाह ताला ने इसका तस्किरा न सिर्फ जन्नत के हवाले से किया बल्कि दुनिया के हवाले से भी। जी जी दुनिया के हवाले से यह आयत सूरे अल बकरा की, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो आपको सूरे यूनुस की आयत बताई है मेरे मोहतरम वो भी दुनिया के बारे में बात की जा रही है मेरे मोहतरम जी, आखिरत की बात नहीं की जा रही दुनिया की। आयत नंबर 62 और 63 और 64 मेरे मोहतरम, ये दो आयतें और भी आयतें हैं अल्हम्दुलिल्लाह जिनमें जिनसे ये साबित हो रहा है कि दुनिया में न कोई खौफ होगा उनको न कोई गम होगा। अरबी लिहाज एक बात को सुन लीजिए, आपको बताया था ला खौफुन अलैह, असल में ये क्या है ला अलैहिम खौफ, असल में जुमला यूं है मगर यहाँ मुब्तदा को आगे लाया गया इसलिए कि अल्लाह ताला मुब्तदा की नफी करने चाहते हैं जी, हसर करते हुए। अगर होता ला अलैहिम खौफ तो होता और चीज भी है मगर ला खौफ मेरे मुब्तदा को पहले ला दिया गया इसकी मुकम्मल नफी करने के लिए कि उनको जर्रे बराबर भी खौफ नहीं होगा, तभी इसको मुकद्दम किया गया जिसको मुअख्खर होना चाहिए था। मेरे मोहतरम इंसान के अंदर ये दो बुनियादी जज्बे हैं खौफ और गम, जिसकी वजह से वो कोई भी चीज एंजॉय नहीं कर सकता, ना उसको खाना अच्छा लगेगा ना उसको कोई ना उसको कोई पीना अच्छा लगेगा ना उसको कोई राहत मिलेगी ना उसको कोई मंजर, कितना ही अच्छा मंजर हो उसको जितना ही दिलनशीन मंजर हो दिलकश मंजर हो उस पर कोई असर नहीं करेगा, इस्तराब और खलजान की कैफियत में रहेगा, वो कोई चीज इंजॉय कर नहीं सकता। मेरे मोहतरम आज साइंस ने साबित कर दिया कि खौफ और गम वही वजह है तमाम फिजिकल डिजीज, तमाम टेंशन और डिप्रेशन मेरे मोहतरम और पैनिक इसी वजह से पैदा होता है मेरे मोहतरम, तमाम बीमारियां इसी ने लाहक हो जाती हैं खौफ और गम, खौफ और गम। आप देखिए जी ये दो बुनियादी जज्बे हैं जो हमारी जिंदगी को बदल देंगे, हमारी जिंदगी जिंदगी नहीं रहेगी फिर ना, हम जिंदगी इंजॉय नहीं कर सकेंगे किसी चीज को, इसी ने मेरे मोहतरम ये देखी। ये अच्छी बात अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह हमको सुझा रहे हैं मेरे मोहतरम जी, अल्लाह रब्बुल इज्जती वल जलाल ने दुनिया में एक अजीम वादा फरमा दिया। आज मेरे मोहतरम दुनिया का सारा मसला क्या है जी, या तो खौफ लाहिक है, खौफ लाहिक है किस चीज का कि साहब बीमारी लाहिक हो जाएगी,
अल्लाह न करे जी काम में कारोबार में नुकसान हो जाएगा, जॉब चली जाएगी, फला चीज खत्म हो जाएगी, खौफ कोई ना कोई खौफ है हर इंसान को, सबको पता है जी जी। गम है मेरे मोहतरम, गम है, गम के तो खैर माशाल्लाह, गम की शक्लें आपके सामने मेरे मोहतरम जी। फला महबूब चला गया, फला औलाद का मसाला है, फला कारोबार का मसाला है, बे इंतहा गम मेरे मोहतरम। और आज मेरे मोहतरम सारी बीमारियां इसी से जन्म ले रही हैं, सारा मेडिसिन मेरे मोहतरम, आपको बताए सबसे बड़ी इंडस्ट्री मेरे मोहतरम मेडिसिन की है जी जी। दुनिया में सबसे बड़ी इंडस्ट्री मेडिसिन की है और लोग सालाना अरबों खरबों डॉलर खत्म कर खर्च करते हैं मेरे मोहतरम अपनी गोलियां खाने के लिए मेरे मोहतरम जी जी। डिप्रेशन और टेंशन ये है इस दुनिया, ये है इस नई दुनिया की बीमारी, डिप्रेशन और टेंशन, और उसके फिर इलाज माशाल्लाह, और उसके फिर और बहुत सारी चीजें बनती चली गईं, चलती रहेंगी, बेफिक्र रहिए। तो सारा मसला ही तो है जितने भी दुनिया का कारोबार हो रहा है खौफ को खत्म करने के लिए, सिक्योरिटी देने के लिए आपको, आपको सिक्योर करने के लिए और आपको हैप्पीनेस देने के लिए, यही और है क्या? सारा दुनिया का कारोबार इसी पे चल रहा है, हैप्पीनेस, गम को खत्म की एंजॉय करें कैसे। अब कुछ जायज तरीके हैं, कुछ नाजायज तरीके हैं, वो अलग मसला है, मगर हर किसी को खुशी तलाश करनी है, बिकॉज टेंशन है, गम है, साहब भूलना है, तो आइए फिर हम आपको भुलाते हैं, भुलवाते हैं। सारी दुनिया का कारोबार इसी गम को खत्म करने के लिए, हैप्पीनेस हासिल करने के लिए और इसी खौफ को खत्म करने के लिए कि आइए आप कभी मरेंगे नहीं, आपको मौत का डर है ना, आप कभी मरेंगे नहीं, आप ये मेडिसिन लेना शुरू कर दीजिए, महंगी है मगर ले लीजिए, आप जिंदा रहें दीजिए सर। इसी नफसियात से खेलते हैं मेरे मोहतरम, इसी नफसियात से। अब आप आइए मेरे मोहतरम, हमेशा एक गलती क्या हुई, हमारे कुछ लोगों ने ये समझा कि साहब आप नमाज पढ़िए, रोजा रखिए तो आपकी दुनिया बेहतर हो जाएगी, ये इसका सिखाया जाता है जो कि गलत है। कहते हैं नमाज पढ़िए तो अच्छा कारोबार मिलेगा, अच्छा ससुराल मिलेगा, अच्छी शादी होगी, अच्छे वाला दुनिया में घूमोगे। क्या है ये मेरे मोहतरम जी जी। सबों ने यूं किया कि तमाम दीन इबादत को उन्होंने मेरे मोहतरम ज्वाइन कर दिया दुनियावी मफादात से, जब न मिले तो मैं बज़न हो गया दीन से। यकीनन आपने तो कहा था कि आप नमाज पढ़ूंगा, तो ये देखिए नमाज पढ़ते पढ़ते निशान भी लग गया काला, मगर कुछ हुआ ही नहीं साहब, ना अच्छा ससुराल मिला, ना अच्छी घरवाली मिली, ना पैसे मिले, कुछ भी नहीं मिला, क्या है? देखा आप हमेशा गलत किया लोगों ने, लोगों को दीन की तरफ बुलाने के लिए उनको दुनियावी मफादात के वादे किए। अल्लाह ताला तो कहीं नहीं किया कुरान में, ना ना साहब, क्यों? मुशाहदा क्या बताता है कि दुनियावी मफादात या मटेरियल जो है या दुनिया के मादियात ज्यादा नाफरमानों के पास हैं, जो अल्लाह एथियस के पास, जो अल्लाह ताला ही कोई नहीं मानते उनके पास है ज्यादा। तो फिर इसीलिए लोग कहते हैं कि साहब छोड़ दीजिए, वो देखिए कभी नमाज नहीं पढ़ता, ना कभी रोजा रखता है, और देखिए दुनिया में कहां से कहां पहुंच गया। ठीक है साहब, ये गलत हुआ, इसीलिए कभी भी गलत बात नहीं कहनी चाहिए मेरे मोहतरम। हम तलाश करते ना कुरान में कि साहब तालीमात इलाही पे अमल करने का क्या फायदा है, क्वेश्चन गुड, तलाश करते हम कुरान में, यस, हमने तलाश नहीं किया, बस जो बिकॉज कुरान पढ़ते ही कौन है मेरे मोहतरम, ना ना, बस नमाज रोजा कर लीजिए सारे काम हो जाएंगे, सारे रुके हुए काम हो जाएंगे। किसने कह दिया साहब, कहां से, किसने कह दिया? पर अली बताया गया,
अगर मेरी मोहतरम ये एक अच्छा क्वेश्चन है जी, अल्लाह ताला आज जवाब दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमें सबको जी, याद रखिएगा इसको। यही आप बताइए लोगों को कि तालीमात इलाही पे अमल करने का क्या फायदा, व्हाट द बेनिफिट बिहाइंड दैट, क्या बेनिफिट है, क्या मुझे मिलेगा। आइए कुरान करीम की तरफ, ये आयत और आयत नंबर 62 ऑफ यूनुस अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सामने है। यहाँ क्या फरमाया गया, फमन तबिअ हुदाया, बता दीजिए अगर आप अल्लाह ताला किताब इलाही की तालीमात की पैरवी करेंगे मोहब्बत के साथ, तो अल्लाह ताला आपको दो अजीब नेमतों से नवाजेंगे। नंबर एक, न कोई आपको खौफ कभी लाहिक होगा, न कोई आपको गम कभी लाहिक होगा। उफ, बेहतरीन जिंदगी। देखिए मेरे मोहतरम, खौफ होता है हमेशा आने वाले कल से, रिमेम्बर, खौफ होता है आने वाले कल से, और गम होता है गुजरे हुए कल से। तो यह इशारा मिल रहा है, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि आपका हर दिन इतना खुश, इतना पुरसुकून होगा, इतना पुरमुसर्रत होगा, इतना कामयाबियां और कामरानियों से भरपूर होगा कि आपको कभी ये खौफ ही नहीं होगा कि मेरा आने वाला कल क्या होगा और मेरा गुजरे हुआ कल क्या था, ये आप सोचोगे ही नहीं। अल्लाह ताला आपको खौफ से निजात दे देंगे, गम से निजात दे देंगे। इसका मतलब कि अल्लाह ताला आपको तमाम बीमारियों से महफूज फरमाएंगे। रियली मेरे मोहतरम, अगर ये दो चीजें अल्लाह ताला कवर कर रहे हैं मेरे लिए, इतमीन मैं इस दुनिया का सबसे ज्यादा खुशनसीब इंसान हूं, डिफिनेट मेरे मोहतरम। आज कहते हैं ना कि साहब किसको गम नहीं है, साहब किसको किसी चीज का खौफ नहीं है। नहीं, कुछ लोग हैं जिनको न कोई खौफ है न कोई गम है। कौन है वो लोग? जो अल्लाह ताला के साथ जीते हैं, अल्लाह ताला के साथ जीते हैं, अल्लाह ताला के लिए जीते हैं, जिनको अल्लाह ताला ने औलियाउल्लाह कहा, अपने वली कहा, अल्लाह ताला के दोस्त। देखा आपने मेरे मुंह से, हमने कभी सोचा ही नहीं। यह है इसका जवाब जी। यकीन मानिए मेरे मोहतरम, अगर ये नसीब हो गया, अगर अभी जिंदगी से खौफ निकल गया, बहुत सारे खौफ है, मैं अभी तस्किया नहीं करना चाहता, हर इंसान को पता है कोई उसको किस चीज का खौफ है, हर इंसान को पता है, अलग अलग खौफ होते हैं जी जी। गम, अगर मेरी जिंदगी से खौफ निकल जाए, अगर मेरी जिंदगी से गम निकल जाए, अल्हम्दुलिल्लाह, इट मीन्स क्या हुआ कि मैं अल्लाह ताला की रजा में राजी रहूं। ओह, न कोई बीमारी लाहिक होगी अल्हम्दुलिल्लाह, न कोई नफ्सियाती बीमारी, जो बाद में नफ्सियाती बीमारी डिजीज की शक्ल में, फिजिकल बीमारी की शक्ल में कन्वर्ट हो जाती है, न वो होगी इंशाअल्लाह ताला, खत्म मेरे मोहतरम। ये कितना बड़ा इनाम अल्लाह ताला हमें दे रहे हैं तालीमात इलाही पे अमल कर कर, ये बात कोई नहीं बताता मेरे मोहतरम। बिकॉज उनको तो कमाना है, तावीज देंगे ना साहब, खौफ को खत्म करने की तावीज, और तावीज इतने हजार का, इतने लाख का, गम को भुलाने की नहीं भी तावीज, और वो इतने पैसों का, तो वो तो नहीं बताएंगे आपको, वो आपको आसान तरीका नहीं बताएंगे। उनका तो कारोबार, पूरी दुनिया का कारोबार इन्हीं दो बातों पे चल रहा है मेरे मोहतरम। देख लीजिए आप, कोई भी कारोबार इस दुनिया में उसकी बुनियाद यही होगी, या तो हैप्पीनेस हासिल करना और सिक्योरिटी, सिक्योर महसूस करना अपने आप को। बस जितना भी दुनिया में हो रहा है, जितने भी बताया आपको, सबसे बड़ा, सबसे बड़ी इंडस्ट्री मेरे मोहतरम दुनिया में असलहा बनाने की इंडस्ट्री है, और वही सबसे महंगी है, अरबों खरबों मेरे मोहतरम डॉलर, आप देख लीजिए सब है,
ये मुफ्ती आजम शेख गूगल में सब है, आप उनसे पूछ सकते हैं कि सबसे ज्यादा महंगी इंडस्ट्री असलिहा बनाने की है। और ये भी उससे पूछ लें कि साहब इतनी महंगे अरबों खरबों डॉलर के जो असलिहा बन रहा है, बायर कौन है, खरीदार कौन है? आपको नजर आएगा कि मुसलमान अरब ममालिक इसके खरीदार हैं। क्यों भाई, उनको क्या जरूरत? तो सबसे महंगी इंडस्ट्री असलिहा। क्यों है? वही सिक्योर, डर है ना कि हमारी बादशाहत खत्म ना हो जाए, हुकूमत हमारी खत्म ना हो जाए, हमारा मकाम और मर्तबा ओहदा खत्म ना हो जाए, उसको सिक्योर करने के लिए असलिहा खरीदता हूं। दुनिया का सारा कारोबार इन्हीं दो चीजों पे चल रहा है, जिसको अल्लाह ताला ने कवर कर दिया कि आइए दीन इलाही तालीमात इलाही पे अमल करिए, आपको इंशाअल्लाह ताला न कभी कोई खौफ लाहिक होगा, न कोई गम आपको लायक होगा। क्यों? आप अल्लाह की रजा में राजी होंगे। इसको समझ लीजिए, इसको अल्लाह ताला ने क्या बताया है। ये जो जिंदगी है बेखौफी जिसमें न हो और कोई गम कसाया जिसमें न हो, खौफ का कोई साया ना हो, गम का कोई साया ना हो, इस जिंदगी को अल्लाह ने क्या कहा है, और वो भी कंडीशनल है जी। ये तफसीर कुरान बिल कुरान। ये मोहतरम सूरह अन्नहल की तरफ आइए मेरे मोहतरम, सो नंबर 16 है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके तरफ आइए। और अल्हम्दुलिल्लाह ये आयत आयत नंबर मेरे मोहतरम 97 है, इसको हमेशा याद रखिए। 97 को याद रखिएगा, 38 और 62 सूरह यूनुस की तीनों आयतों को। अब ये क्या है, ये देखिए आयत नंबर 97 क्या है, सुन लीजिए। फरमाया ये कंडीशनल है, मन आमिला जी, मन आमिला आमिला सालिहन, जो नेक अमल करेगा, कंडीशनल, जो भले काम करेगा। और बताया अमल सालिह क्या है, अखलाक हसना जी जी, भले अमल वो हैं जिसका इम्पेक्ट मेरे मोहतरम सामने वाले इंसान को पहुंचे। नमाज रोजा तो मेरी नहीं है ना, ना लोगों को, जिसको लोगों को फायदा हो वो है अमल सालिह। बरहा फरमाया जो अमल सालिह करेगा, मिन ज़करिन औ उन्था, वो मेल हो या फीमेल, मगर वह हुआ मोमिन, वाव हालिया है, कंडीशन क्या चाहिए, कैसा वो मोमिन होना चाहिए। ठीक, अभी कंडीशन की बात हो रही है, अमिल सालिहन ये फेल शर्त है। जवाब क्या है, कंडीशन ये है, जो अमल सालिह करेगा मर्द हो या औरत, ईमान की हालत में, जवाब क्या आ रहा है, क्या मिलेगा? फरमाया फलनुहयन्नहु हयातन तय्यिबा, यकीनन हम उसको हयात तय्यिबा, बेहतरीन जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाएंगे। आहा, हयात तय्यिबा नसीब होगी मेरे मोहतरम, कुरान है। तो हयात तय्यिबा मशरूत है किस पर? ईमान और अमाल सालिहा। ठीक, ईमान और अमाल सालिहा क्या है, उनकी डिफिनेशन क्या है, उनको कैसे पहचानूंगा? किताब इलाही में तमाम दर्ज है मेरे मोहतरम, दर्ज है इसमें तमाम अमाल सालिहा, तमाम खैर के काम इसमें दर्ज हैं। आ गई ना बात, हुदाया ये अल्लाह ताला का हिदायत नामा है। तो मेरे मोहतरम, अल्लाह ताला ने उस जिंदगी को, उस हयात को, हयात तय्यिबा, उस जिंदगी को अल्लाह ताला ने हयात तय्यिबा, बेहतरीन जिंदगी, खुशगवार जिंदगी करार दिया है, जिसमें न कोई खौफ का साया हो, न गम का साया हो। और वो मिन जानिबिल्लाह है जी, अल्लाह ताला के इख्तियार में है ना साहब जी जी, हमारा तो ईमान यही है बहरहाल कि अल्लाह ताला के इख्तियार में है, अल्लाह ताला के दस्त कुदरत में है हर चीज, अल्लाह ताला के इख्तियार में है,
हमें कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती, अल्लाह की अगर हिफाजत हो। हमें ना कोई खौफ लाहिक हो सकता है ना कोई गम, अगर अल्लाह ताला की हिफाजत शामिल हाल हो। फिर मोहतरम, अल्लाह ताला ने आज की मुबारक दिन में ये प्यारी बात हम सबको समझा दी, इसको याद रखिएगा। अपने बच्चों को बताइए, तमाम अपने लोगों को बताइए, इस बात को फैलाइए, कुरान की बात को, सही बात को बताइए लोगों को कि साहब आप हमसे हमेशा पूछते रहे कि साहब हम दीन पे अगर अमल, अगर हम तालीमात इलाही पे अमल करेंगे तो क्या मिलेगा हमें, क्या बेनिफिट मिलेगा। बताइए उनको कि साहब ये मिलेगा आपको कि अल्लाह ताला आपको, अल्लाह ताला आपको खौफ के साया भी आप पे नहीं पड़ने देंगे, गम का साया भी नहीं पड़ने देंगे आप पर, हयात तय्यबा आपको नसीब हो जाएगी। 97 ऑफ सूरह नहल 16 के 97, ये बताइए लोगों को, इस बात को आम करिए रेली मेरे मोहतरम, बिकॉज लोगों को नहीं पता, लोगों को पता ही नहीं है मेरे मोहतरम कि तालीमात इलाही पे, कुरान पे अमल करने का क्या नतीजा मिलता है, पता ही नहीं, बिकॉज हमको बताया नहीं गया कुछ करने को, सिर्फ दो ही बात बताए, नमाज रोजा बस। तो नमाज रोजा मेरे मोहतरम 6235 आयात है कुरान करीम की, ये भी नहीं पता लोगों को। जिससे पूछो हर कोई कहेगा साहब 6666, जी 6666, सब यही समझते, यही पढ़ाया जाता है उनको। ये यानी मुसलमानों की बदनसीबी देखी कि हमें ये भी नहीं पता कि कुरान करीम की आयात कितनी है, ये भी नहीं पता मेरे मोहतरम। अमल कब करेंगे मेरे मोहतरम और क्यों करेंगे, देखा आपने, इसी हमें कुरान की जुबान से भी दूर रखा गया, अरबी जुबान से, बहुत मुश्किल जुबान है। अच्छा, इंग्लिश कौन सी आसान जुबान है मेरे मोहतरम, उर्दू कौन सी आसान जुबान है, मुश्किल है रियली। पूछिए चाइनीज से, पूछिए ना चाइनीज से कि साहब उर्दू जुबान आसान है या मुश्किल, देखिए वो क्या कहेगा आपको, लेकिन इंतहाई मुश्किल जुबान है इस दुनिया की ये मेरे मोहतरम। ये बताया गया कि इंतहा मुश्किल जुबान, उसकी जगह अरबी की जगह इंग्लिश जुबान को लाया गया मेरे मोहतरम और उसको प्रमोट किया गया। जी 12 साल, 10 साल इंग्लिश जुबान पढ़ाते हैं, 10 साल, अब तो केरियन से शुरू जाते हैं तो अब तो ज्यादा हो गया माशाल्लाह 10 साल। और हम अगर अरबी जुबान को पढ़ाने की बात करते हैं, हर कोई चाहता है बस 2 महीने में आप पूरी अरबी हमें सिखा दीजिए, 2 महीने में, बस 2 महीने बस बहुत है, 2 महीने भी बहुत है आपकी निसर, और बहुत कुछ करना है। अल्लाहु अकबर मेरे मोहतरम, ये जहन क्यों बनाया गया, इसी लिए ताकि लोगों को अरबी जुबान से दूर रखा जाए। असल में अरबी जुबान से दूर रखना मकसूद नहीं था मेरे मोहतरम, कुरान से आपको दूर रखना मकसूद था, कुरान से। उनको पता है अरबी सीख लेंगे तो कुरान चाहेगा ना, फिर कुरान को पढ़ना चाहूंगा, कुरान को पढ़ूं और समझने की कोशिश करूं, अब जब कुरान को समझूंगा, जब कुरान की तालीमात को देखूंगा, अब मेरी मोहतरम शौक लगेगा मुझे जी कि कुरान करीम की तालीमात तो बिल्कुल अलग हैं, और जो रिवायात का दीन राइश किया गया वो बिल्कुल उसके अगेंस्ट है, इसलिए दूर रखा गया। बहरहाल मेरे मोहतरम अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अब आइए मेरे मोहतरम जी, अब आते हैं उस बात की तरफ कि अल्लाह ताला ने यहां जन्नत का तस्किरा क्यों नहीं किया। उसूल यही है ना, उसूल यही तक ये कहा जाता कि साहब आपको जन्नत में ले जाया जाएगा, मगर कहा गया कि नहीं। क्यों मेरे मोहतरम, अल्लाह ताला ने, ये आपको मैं हमेशा बताता हूँ, जैसे अभी आपको बताया, अल्लाह ताला ने वहां इत्तिबा का तस्किरा फरमाया मोहब्बत की जगह। देखिए मेरे मोहतरम, एक फ़ेल होता है, पहले बताया था आपको इन्नल्लाह ला यस्तहीम है,
अगर आपको याद हो, एक फेल होता है और उस फेल का एक लाजिमा होता है, यानी उस फेल का उससे रिलेटेड कंपल्सरी अमल। एक फेल होता है, एक अमल होता है और उस अमल से कोई चीज वाबस्ता होती है कंपल्सरी वाजिब की शक्ल में। ठीक है सर, राइट। अब मेरे मोहतरम ये देखिए, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल इंसान को महफूज फरमाएंगे गम के साए से और खौफ के साए से, तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर ऐसा इंसान पॉजिटिव इंसान बनेगा, यकीनन क्रिएटिव इंसान बनेगा। हर पॉजिटिव इंसान क्रिएटिव इंसान होता है। इसका मतलब जब वो क्रिएटिव इंसान बनेगा, इट मीन कि उसके अंदर पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट होना शुरू होगी। यकीनन जब वो क्रिएट करेगा पॉजिटिव एनर्जी, जब वो क्रिएट करेगा, जब पॉजिटिव इंसान बनेगा, तो यकीनन पॉजिटिव इंसान ही मेरे मोहतरम इस दुनिया की तामीर कर सकता है। तमाम मेरे मोहतरम कामयाबियां और कामरानियां और तमाम इन्वेंशन होना शुरू होंगे और तमाम लोगों खैरख्वाही और लोगों की सआदतमंदी और खुशी के लिए तमाम राहें खुलती चली जाएंगी। बिकॉज क्रिएटिव इंसान है, उसके अंदर बीमारियां नहीं है, बुग़्ज़ और कीना नहीं रखता मेरे मोहतरम जी, नफरतें नहीं रखता अपने दिल में, ना साफ है उसका दिल, आगे बढ़ेगा मेरे मोहतरम। और यकीनन ऐसा इंसान अल्लाह ताला की तालीमात पे जब अमल कर रहा है, यकीन जिसके नतीजे में इसको ये मिला है, तो यकीनन मेरे मोहतरम जन्नतुल फिरदौस का हुसूल इस अमल का लाजिमा है। इसने उसका तस्किरा नहीं किया। अल्लाह ताला कभी अमल का तस्किरा फरमाते हैं और लाजिमा का तस्किरा आपने खुद समझना होता है जी। कभी अल्लाह ताला लाजिमा का तस्किरा फरमा देते हैं और फेल को आपने खुद समझना होता है। यही कुरान की अजमत जी। लोग समझते हैं बस कुरान का तर्जुमा पढ़ लिया, माशाल्लाह शेखुल हदीस और शेखुल कुरान बन गए, 6 महीने में पूरा कुरान का तर्जुमा भी पढ़ लिया, तमाम हदीसें पढ़ ली 6 महीने में, अब दर्स कुरान भी देना शुरू कर दिया। अल्लाहु अकबर मेरे मोहतरम, अल्लाहु अकबर। इमाम अली आली मकाम अलैहि सलाम, आपको बताया हूं मेरे मोहतरम, इमाम अली आली मकाम ने फरमाया है कि हमको 10 साल लगे सूरह बकरा समझने में। कितने मेरे मोहतरम? 10 साल। इमाम अली जैसे अजीम हस्ती को मेरे मोहतरम 10 साल लगे सिर्फ सूरह बकरा समझने में, और आज हमारे मुसलमान 6 महीने में दौरे तफसीर कुरान और दौरे तफसीर हदीस, 6 महीने में अब दर्स कुरान देना शुरू कर देते हैं या कर देती हैं। फीमेल भी तो आ गई ना माशाल्लाह, बिकॉज माशाल्लाह सबके लिए ओपन है, तो सबके लिए। ये देखिए मेरे मुंह, जिनको अरबी जुबान के एक लफ्ज नहीं मालूम मेरे मोहतरम, मगर उसका भी हल निकाल दिया। हर कोई कहता है कि आप हमारी कैसेटे सुनिए, हमारी आवाज में जो कुछ हमने कहा है वो सुनिए और उसको ही आगे बढ़ाइए। ये शख्सियत परस्ती नहीं है मेरे मोहतरम, ये क्या है? ये दीन है मेरे मोहतरम? ना दीन है कि हम अपने तमाम शागिर्दों को कहते हैं कि आप हमारी बात सुनिए, समझिए और उसको आप समझने के बाद अपनी तरीके से समझकर उसमें इजाफा भी कर सकते हैं, उसमें आप कमी भी कर सकते हैं, आप खुद गौर कर आगे कुरान को बढ़ाइए मेरे मोहतरम। तो ये बहरहाल ये मसला चलता रहा है, तो मेरे मोहतरम यहाँ लाजिमा का तस्किरा नहीं हुआ। अब आइए अगली आयत की तरफ, इसको भी कर लेते हैं ताकि बात इशा तरह मुकम्मल हो जाए। फरमाया वल्लज़ीन कफरू, इसका हम पहले रूटवर्ड निकालते हैं मेरे मोहतरम, आयत नंबर 39। अल्लज़ीन ये इस्म मौसूल इसको कहते हैं, कफरू यहाँ कफरा
इसका रूट वर्ड है वकज़बू। जी मेरे मोहतरम, कज़बू या इसका रूट वर्ड है काज़िबा। हमने लिया है ना कज़िबा या कज़िबू, काज़िबा ये कज़बा बाद में ही बन गया है। भी आयातिना आयतुन है मेरे मोहतरम, और इसका रूट वर्ड है आयातन आयाता। जी आयतुन है, तो ये मेरे मोहतरम ता का इजाफा है, ये है आ या ये है इसका रूट वर्ड। दो या है आ या ये इसका रूट वर्ड है आयतुन का। फिर मेरे मोहतरम उलाइका, ये इसमें इशारा है अस्हाब, ये अस्हाब है साहिब का, साहिब की जमा है, इसका रूट वर्ड है साहिबा। और उसके बाद अन्नार आ गया मेरे मोहतरम, और इसका रूट वर्ड है नारा यन वुरु या नारा यनूरु है, दोनों ही है मेरे मोहतरम। तो असल में ये नवारा, हाँ ये वाव है, ये जो बीच में अलिफ आ रहा है ओरिजिनली वाव है। कैसे पता चला? मुदारे में जाकर नारा यनूरु, ठीक अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। हम प्रोनाउन है, फीहा जार मजरूर खालिदून, खालिदून जी। ये देखिए जो आप हमेशगी की बात बताना चाह रहा था जी, खालिदून, इसका खालिद इसकी ये जमा कसीरा है खालिदुन, इसका सिंगुलर फॉर्म है, और इसका रूट वर्ड है खालदा। ये मेरे मोहतरम इसका रूट वर्ड है। यहां हमने जो नया लिया है वो ये है आया, ये है मेरे मोहतरम, ये है आया, ये इसका नया है। बाकी तो और अन्नार का है, ये भी गालिबन नया है, हमने ले लिया था पहले। बहरहाल ये इसके रूट वर्ड हैं। अच्छा मेरे मोहतरम, अब इसका अरबिक एनालिसिस कर लेते हैं। वा, ये वाव इस्तेनाफ, नया जुमला शुरू हो रहा है। अल्लदीना इसम मौसूल है, ये मुब्तदा के खाने में आ रहा है। अल्लदीना मुब्तदा के खाने में आ रहा है, बताएंगे इंशा ताला आपको इसकी डिटेल। अच्छा कफरू, ये फेल माजी है, फेल माजी है, वाव इसका फाइल है, वाव कफरू में वाव इसका फाइल है, आप ये ले चुके हैं फेल माजी। वकज़बू, ये वाव अतफ है, कफरू वकज़बू वाव अतफ है। कज़बू ये भी मेरे मोहतरम फेल माजी है, और वाव इसका फाइल है। और फिर मेरे मोहतरम बी आयाती, बी हर्फ जर, आयाती उसका मजरूर है, और आयाती अगेन मुदाफ बन गया, और ना मुदाफिले बन गया, ठीक है साहब। आयात बी हर्फ जर, आयाती उसका मजरूर, ठीक, मगर फिर क्या हुआ, आयाती अगे अब ये मुदाफ हो गया, और ना ये मुदाफिले हो गया। तो जारु मजरूर दोनों और मुदाफ और मुदाफिले, बहरहाल मफरूल भी के खाने में आ रहा है, ठीक है साहब। जुमला मुकम्मल हो गया। उलाइका इसमें इशारा आ गया, मुब्तदा यकीनन उलाइका इसमें इशारा मुब्तदा के खाने में आ रहा है। अस्हाबू ये खबर है और मुदाफ, अस्हाबु खबर है और मुदाफ है। अन्नारी ये देखिए मुदाफिले जेर के साथ आ रहा है, आप एराब भी चेक करते चले जाइए इंशाल्लाह मजा आएगा आपको। तो अस्हाबु खबर है और मुदाफ, अन्नारी मुदाफुन इलैह, ठीक, ये भी जुमला मुकम्मल हो गया। हम, अब ये हम जो है ये जमीर है, ये भी मेरे मोहतरम अगेन मुब्तदा है, ये भी हम ये भी मुब्तदा है मेरे मोहतरम। फीहा जारु मजरूर, ये खबर अव्वल, फीहा जारु मजरूर खबर अव्वल, और खालिदून ये खबर थानी,
मरफू है वाउस, इसने कि ये जमा मुजक्कर सालिम है, इसने ये मरफू हुआ है वाउस से। मेरे मोहतरम, ये खबर है सानी। अब आप देखिए मेरे मोहतरम, अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने, अब इसको हम शुरू करते हैं तफसीर कुरान बिल कुरान। जी फरमाया वल्लज़ीन कफरू, ऊपर कहा गया आयत नंबर 38 में कहा फमन, जो कोई, ठीक है साहब, और यहां कहा वल्लज़ीन, और जो लोग, ये क्या है मेरे मोहतरम। आहा, अल्लाह ताला की यही उसलूब मुबारक है मेरे मोहतरम। अल्लाह ताला किसी का नाम नहीं लेते। सूरह बकरा में शुरू में क्या कहा था, अल्लज़ीन, जो लोग, नाम नहीं लिया गया मेरे मोहतरम। देख लीजिए, जब भी अल्लाह ताला जन्नतियों का तस्किरा फरमाते हैं तो वहां कहते हैं जो, जब नाफर जब दोजखियों का तस्किरा किया जाता है तब भी कहा जाता है जो। ये मेरे मोहतरम अल्लाह ताला की शान रहीमी और करीमी है कि अल्लाह ताला पर्दा पोशी फरमाते हैं। अल्लाह ताला ने किसी का नाम नहीं लिया मेरे मोहतरम। जी अल्लाह ताला सिर्फ सिफात का तस्किरा फरमाते हैं, क्वालिटीज, क्वालिटीज का तस्किरा है। जैसे मैं फमन तबिया हुदाया, जो भी पैरवी करेगा मोहब्बत के साथ मेरी हिदायत नामे की, उनको ये सिला मिलेगा, खत्म। अब जो भी हो करे, वो अरब हो, अजम हो, जी मक्के मदी मक्के का रहने वाला हो, मदीना शरीफ का रहने वाला हो, या किसी और जगह का रहने वाला हो, या किसी नस्ल से ताल्लुक हो, कोई जुबान बोलने वाला हो, अल्लाह ताला का ये कानून नहीं है मेरे मोहतरम। मगर अब आप देख लीजिए, मुसलमानों ने मेरे हबीब मेरे आका सरवर कायनात फिदा हो बी उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद उन्होंने कौमियत, कौमी, कौम परस्ती शुरू कर दी। हालांकि मेरे हबीब मेरे आका सल्लम आए थे कौम परस्ती खत्म करने के लिए, मजहब परस्ती खत्म करने आए थे, फिरका परस्ती खत्म करने आए थे, जी रंग परस्ती खत्म करने आए थे, नस्ल परस्ती खत्म करने आए थे। कुरान तो ही तो बता रहा है मेरे मोहतरम। मगर देखिए, हर बात को बदल दिया गया, नारे लगना शुरू हो गए कि साहब हम अरब हैं। तो मेरे हिसाब तो अरब को तो यही तो खत्म करने आए थे कौमियत, यही तो मुशरिकीन मक्का कुरेश इसी बाबे तो फखर करती थी। आपने फरमाया कि नहीं साहब, कोई ना ना ना, अरब का नारा लगना शुरू कि हम सुपीरियर हैं, और कहीं और से नारा लगा कि कुरेश ने कहा कि हम सुपीरियर हैं साहब। देखिए अजीब बात मेरे मोहतरम, रिवायतें बना ली कि साहब, रिवायतें बना ली कि हाकिम जो है, खलीफा जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसका कुरैशी होना जरूरी है। ये क्या है, इस्लाम ये बात कर सकता है मेरे मोहतरम? कुरान के खिलाफ ये आयत, कुरान के खिलाफ है ये रिवायतें। जी अल्लाह ताला की नजर में ये है कि साहब जो कुरैशी है, जो कुरैशी है, जो कुरैश का कबीला है, वो सुपीरियर है, अगर वो कुरैश का रहने वाला है। फिर बिलाल हबशी का क्या कसूर मेरे मोहतरम, सलमान फारसी का क्या कसूर, सुहेब रूमी का क्या कसूर, फिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम वर्दाहुम। देखा आपने, यही हुआ मेरे मोहतरम। इंतहा तो ये कि शहरों की फजीलत, भाई शहरों का क्या है, शहर है भाई, लैंड है, लैंड जमीन है, मिट्टी है, क्या हैसियत? नहीं साहब, हमारी मिट्टी आपकी मिट्टी से अच्छी है, है? मिट्टी में भी फर्क है, जी जी बहुत बड़ा फर्क है। शहरों की फजीलत,
कबीलों की फजीलत जी, अरब अरब लोगों की फजीलत, फना शहर के रहने वालों की फजीलत, फना शहर के रहने वालों की फजीलत। ला इलाहा इल्लल्लाह। और कुरान ने क्या फरमाया, और नाम ले लेकर कौमों की बुराई करना। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जो लोग पर्दा रख फरमा रहे हैं और हमारे मुसलमान नाम ले लेकर लोगों की तौहीन करते हैं, नाम ले लेकर लोगों की बुराइयां करते हैं। मेरे मोहतरम, आइए मैं आपको बताया, जितनी रिवायतें बनाई गई हैं कुरान को गलत साबित करने के लिए, बस। अब आप देखिए, कुरान करीम तो नफी कर रहा है कौम परस्ती की, और बता रहे हैं अल्लाह ताला कि अल्लाह ताला की नजर में न कुरैशी होना अफजल है, न अरबी होना अफजल है, न मदीने के रहने वाला होना, जैसे मैं हूं। मैं भी अपने बारे में सोच लू ना। हाँ, आइए सर, सूर्य मेरे मोहतरम, सूर्य अल हुजुरात की तरफ आते हैं। ठीक है सर, आइए। इस आयत को हमेशा आप याद रखिए, सूर्य हुजुरात, सूर्य नंबर है 49। ठीक है सर, और आयत नंबर 13 है मेरे मोहतरम। ठीक, पढ़ लेते हैं 49 के 30। फरमाया, या अय्युहन नास, ए लोगो, इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, बेशक हमने आप सब लोगों को पैदा फरमाया है मेल व फीमेल से, नर व मादा, व जअलनाकुम, और हमने आप सबको बनाया शुऊबन, कौम बनाया, व कबाइला शुऊबन जी, शाब मेरे मोहतरम, शाब कहते हैं एक मेरे मोहतरम कौम को, और कबीला कहते हैं इसमें मुख्तलिफ कौमों का मजमुआ हो, कबीला बड़ा होता है। शाब एक नेशन को कहते हैं, कबीला उसका बड़ा पूरा कुंभ। फरमाए, हमने आपको मुख्तलिफ कौमों में और कबीलों में बनाया है जी, क्यों, लितआरफू, ताकि आप एक दूसरे से इंटरेक्शन करो, एक दूसरे से तारुफ करो, एक दूसरे से आशनाइयां हासिल करो। ये नहीं कहा कि एक दूसरे से लड़ो, एक दूसरे के दुश्मन बनो, ये कहो कि साहब मेरा कबीला अच्छा है, आपका कबीला कमतर है, मेरी जुबान अच्छी, आपकी जुबान कमतर है। ये झगड़ा शैतान इंसानों ने बनाया मेरे मोहतरम। अब आगे चलिए, आगे भी चलिए। फरमाया, इन अकरमकुम इंद अल्लाही, बेशक अल्लाह ताला की नजर में आप में से सबसे बड़ा बेहतर इंसान, अकरमकुम ये सुपरलेटिव डिग्री है, अल्लाह ताला की नजर में आप में से सबसे मुकर्रम, सबसे मोतबर कौन है, अरबी जो बोलता है, अरब का रहने वाला, कुरैश के कबीले के रहने वाला, इसी ने वही हाकिम बनेंगे। फरमाया, अतकाकुम, जो आप में से सबसे ज्यादा अपने बातिन और जाहिर को यकसा करने वाला है। अल्लाह तो ये पैमाना बनाया है, अतकाकुम, इन अकरमकुम इंद अल्लाह अतकाकुम। देख लीजिए मेरे मोहतरम, बेशक अल्लाह ताला की नजर में मोतबर कौन है, जो सबसे ज्यादा अपना बातिन और जाहिर को यकसा करने वाला हो, और कोई पैमाना नहीं, ये कुरान का पैमाना है। इसकी नफी करते हैं लोग जी, रिवायात है बेइंतहा। देखा आपने, कुरान की नफी, कुरान गलत है, ये आयत गलत लिखी है, नहीं, अल्लाह का पैमाना नहीं है ना। अच्छा साहब, आगे चलिए, सूरह नजम की तरफ आते हैं मेरे मोहतरम जी, सूरह नजम की तरफ भी आ जाते हैं। अन्नजम मेरे मोहतरम, यहाँ 53 है, अन्नजम 53 है मेरे मोहतरम। ये देखिए, बता रहे इसका जवाब दे रहे हैं मेरे मोहतरम जी, किस बात का जवाब दे रहे हैं, सूरह नजम में ये 53 सूरह नंबर है और आयत नंबर है मेरे मोहतरम 32। 32 में जवाब दे रहे हैं कि अपने आप को अफजल मत कहो, अपने आप को परफेक्ट मत कहो, अपने आप को द बेस्ट मत कहो। मगर आज तो जिंदगी हमारी इसी पे गुजर रही है सर,
कुरान ने तो मना रिवायत आ गई ना कि अपने आप को आप बेहतर कहो हैं? वही मैंने कहा हर रिवायत मेरे मोहतरम उसको बनाने का मकसद यही था कुरान को गलत साबित करना, बस बता दिया आपको। अल-हुजुरात 43 की 13 अब ये भी सुन लीजिए, ये है मेरे मोहतरम 53 की 32 फरमाया फला तुज़क्कू अन्फुसकुम अपने आप को पारसा मत कहा करो।